हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे म्यूकोलाइड ड्रॉप के बारे में। इसमें एम्ब्रोक्सोल साल्ट होता है। म्यूकोलाइड ड्रॉप बच्चों के फेफड़े, सांस नली और नाक में कफ बलगम को पतला और ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी में आराम मिलता है। इसके साथ घरघराहट, सीने में जकड़न और सांस लेने में तकलीफ जैसे लक्षणों से बच्चे को राहत मिलती है। इसकी डोज 6 मंथ के चाइल्ड में 0.5 ml और 7 to 12 मंथ के चाइल्ड में 1 ml, इससे बड़े बच्चों में 2-2 ml सुबह